मेरे ख्याल से जनाब आज की डेट में हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा गरीब ड्राइवर है, क्योंकि इसको हर तरह घसीटा जा रहा है। कानून तो इसको लागू, पब्लिक तो इसको लागू, आरटीओ तो इसको लागू, इसके ऊपर रहम नहीं है कहीं भी, फिर भी ये अपने बच्चों को पाल रहा है। इम्प्लीमेंट नहीं होगा। बट 80 लाख लोग हैं, अगर आप संगठित हो गए बहुत स्ट्रेंथ हो जाएगी आपकी। तो हो जाएगी, अभी तो हो रहे लोग, जो बोलता उसको दबाया जाता सर, या उसको मार दिया जाता है।